बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी ना रुक रही हो तो ये टोटके इस्तेमाल करें। अगर किसी की खांसी ना रुक रही हो तो 2 सेब के छिलकों को 1.5 कप पानी में इतना पकाएं कि आधा कप रह जाए। इसमें शहद मिक्स करके पी लें। इतना गर्म हो जो पिया जा सके। 3 दिन पीना है, खांसी का नामो निशान भी नहीं रहेगा। 1 पाव घियू मिट्टी के बर्तन में जला लें। इसी बर्तन में हल्दी भी ब्राउन कर लें और दोनों को मिक्स करके पाउडर बना लें। आधा चम्मच बड़ों के लिए और चौथाई चम्मच बच्चों के लिए सुबह शाम दूध के साथ खा लें। इंशाअल्लाह खांसी से मुकम्मल शिफा हो जाएगी। 1 चम्मच शहद में 6-7 काली मिर्च के दाने पीस कर मिला लें और सुबह शाम खाएं। इंशाअल्लाह खांसी ठीक हो जाएगी। जज़ाकल्लाह।